गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हाउ आर यू। मुझे आशा है कि आप सभी स्वस्थ होंगे और अपना काम अच्छे से कर रहे होंगे। तो बच्चों, आज हम भाषा माधुरी पुस्तक का तीसरा पाठ, जिसका नाम है हाथी और चिड़िया, पढ़ेंगे। बच्चों, यह एक हाथी और चिड़िया की कहानी है, जिसमें कैसे एक चिड़िया एक एक तिनका उठाकर अपना घोंसला बनाने की कोशिश करती है। वह एक तिनका उठाती है, रखती है, लेकिन वह तिनका फिर उड़कर नीचे आ जाता है। कोई तिनका बड़ा होने के कारण उससे उठ नहीं पाता। यह सब एक हाथी देखता है और वह चिड़िया पर खूब हंसता है कि तुझमें तो एक पत्ता उठाने की भी ताकत नहीं है, एक तिनका तक नहीं उठा सकती, और मैं तो बहुत पेड़ उखाड़ सकता हूँ, मुझमें बहुत ताकत है। और वो घमंडवश आकर सभी पेड़ों को उखाड़ने लग जाता है, जिससे वहाँ पेड़ों पर रखे हुए चिड़िया के घोंसले और पक्षियों के घोंसले नीचे गिर जाते हैं और वह पेड़ को उखाड़ कर इधर उधर फेंकता है, जिसे एक आदमी देख रहा होता है। तो वह सोचता है कि क्यों ना इस हाथी की ताकत को उपयोग में लाया जाए, और वह उस हाथी को वश में करके, बल्कि उसके साथ 2-4 और हाथियों को वश में करके सामान ढोने के काम पर लगा देता है। तो चलो बच्चों, अब हम शुरू करते हैं तीसरा पाठ, हाथी और चिड़िया। एक हाथी और एक चिड़िया में झगड़ा हो गया। हुआ यूं कि एक दिन चिड़िया अपने लिए एक नया घोंसला बना रही थी। यहाँ वहाँ से तिनका इकट्ठे कर रही थी। एक बार में वह एक ही तिनका उठा पाती थी। वह तिनका पकड़ती, उड़ती और पेड़ की डाली पर रख आती। उसे बार बार यह करते देख हाथी को हंसी आ गई। वह चिड़िया पर हंसता हुआ बोला, बेचारी इतनी छोटी, इतनी कमज़ोर है कि एक से ज़्यादा तिनका उठा ही नहीं पाती। मुझे यदि ऐसे तिनके उठाने पड़े तो मैं हज़ारों लाखों तिनके एक बार में उठा सकता हूँ। घोंसला बनाने के लिए चिड़िया ने धरती पर गिरा पत्ता उठाना चाहा। पत्ता कुछ बड़ा था, उससे उठ ही नहीं रहा था। बार बार उसके मुंह से पत्ता ज़मीन पर गिर जाता। यह देखकर तो हाथी को खूब हंसी आई। हंसते हंसते बोला, कुदरत ने तुम्हें बनाने में खूब कंजूसी दिखाई है। एक पत्ता तक तुमसे नहीं उठता है। मैं चाहूँ तो इस पूरे पेड़ को उखाड़कर उठा सकता हूँ। क्या तुम ऐसा कर सकती हो? मैं ऐसा क्यों करूँगी? यदि पेड़ को उखाड़ा जाए तो उस पेड़ पर रहने वाले कितने ही पक्षियों के घर उजड़ जाएंगे। उजड़ जाना होता है नष्ट होना, खराब हो जाना। एक पेड़ को बनने में कम से कम 10 वर्ष लग जाते हैं। हाथी को गुस्सा आ गया। वह बोला, चिड़िया की बच्ची, तुम बहुत ज़्यादा चींची करती हो। तुमने तिनके और पत्ता उठाकर मेरे सामने अपनी ताकत दिखाई है। मैं भी अपनी ताकत दिखाऊंगा। यह कहकर हाथी ने एक पेड़ के तने पर अपनी सूंड लपेटी और उसे उखाड़ने लगा। चिड़िया ना ना करती रही, पर हाथी पेड़ को उखाड़ कर ही माना। पेड़ पर बने पक्षियों के घोंसले नीचे गिरने लगे। ये देखो बच्चों, इस पिक में दिखाया है कि हाथी ने किस तरह पेड़ को उखाड़ दिया है। और इधर देखो, चिड़िया के और बाकी पक्षियों के घोंसले नीचे गिर रहे हैं, उनके बच्चे गिर रहे हैं, उनके चिड़ियों के जो अंडे उन घोंसले में रखे थे वो भी नीचे गिर रहे हैं, टूट रहे हैं। यहाँ पक्षियों की चीखें सुनाई देने लगी। हाथी ने यहीं बस नहीं की, उसने पेड़ को अपनी पीठ पर टिकाया और यहाँ वहाँ घूमने लगा। यह देखकर चिड़िया ने दुख के मारे अपनी आंखें बंद कर ली। पर वहाँ एक आदमी भी था।
आदमी ने अपनी आंखें बंद नहीं की। वह हाथी की ताकत देखकर पहले तो हैरान हुआ, फिर उसकी ताकत का उपयोग सोचकर प्रसन्न हो गया। अब आदमी ने और भी कई हाथियों को वश में किया। वश में करना होता है काबू में करना। और उन्हें सामान ढोने के काम पर लगा दिया। सभी हाथी उस पहले हाथी पर नाराज़ होने लगे। पहला हाथी बोला, मुझे भी इसका अफसोस है, मुझे भी इसका पछतावा है। जो पहला हाथी था वह अपनी ताकत जो दिखा रहा था, बाद में जब उसने देखा कि उस आदमी ने उसे काम ढोने पे लगा दिया और भी दूसरे हाथियों को भी वश में कर लिया, काम ढोने पर लगा दिया, फिर उसे अपने किए पर पछतावा होता है। लेकिन बच्चों, बाद में पछताने का क्या फ़ायदा। हमें तो उसी टाइम अपना ध्यान रखना चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं और इसका क्या असर पड़ेगा। तो इस पाठ से हमने क्या सीखा। हमने यही सीखा कि हमें कभी भी अपने से छोटों का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, बिना वजह अपनी ताकत का प्रदर्शन नहीं करना चाहिए। ठीक है, समझ आ गया आप सभी को। थैंक यू।